अरे मम्मी तुम कहाँ हो? अरे बेटा, मैं यहाँ आग वाले घर में हूँ। अरे नहीं बेटा, मैं यहाँ बर्फ वाले घर में हूँ। अरे नहीं बेटा, मैं यहाँ चॉकलेट वाले घर में हूँ। अरे यार मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मेरी मम्मी कहाँ है? अरे बेटा मैं तेरी मम्मी ढूंढता हूँ। अरे हाँ पुलिस अंकल, अरे बाप रे ये तो ज़ॉम्बी है। चलो यार दूसरे बर्फ वाले घर में देखता हूँ। अरे यार ये तो भूत है। चलो यार तीसरे चॉकलेट वाले घर में देखता हूँ। उससे पहले लाइक और सब्सक्राइब करो। अरे बेटा इस घर में तेरी माँ है।